सब्सक्राइब करें न्यूज 89 चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें सबसे तेज सबसे पहले खबरें देखने के लिए। धन्यवाद। आज आपका न्यूज 89 न्यूज चैनल आपको उन ठग लोगों से सावधान करने जा रहा है जो आप लोगों का विश्वास जीतकर आपसे लाखों रुपया ठगी मारकर फरार हो जाते हैं। ऐसा ही एक मामला राजपुरा के नजदीक गांव शामदू में देखने को मिला, जहां भारत सरकार द्वारा बनाए गए डाकघर में तैनात एक प्राइवेट ठेके पर रखे व्यक्ति ने लोगों द्वारा अपने खातों में पैसे जमा करवाने आए लोगों से पैसा लेकर जहां उनकी पासबुक में तो सरकारी मोहर लगाकर पैसा जमा कर दिया, मगर उनके खातों में पैसों को चढ़ाने की बजाय अपनी जेब में रखता चला गया और अब ना तो वो व्यक्ति डाकघर में मौजूद है और ना ही अपने घर। वह लोगों से लाखों रुपए की ठगी मारकर फरार हो गया बताया जाता है। इस मामले में ठगी का शिकार हुए कई लोग, जिनमें ज्यादातर दिहाड़ी करने वाली महिलाएं शामिल हैं, ने आज राजपुरा रेलवे स्टेशन रोड पर बने मुख्य डाकघर में आकर अपने पैसों को वापस लेने की मांग करते हुए खूब हंगामा किया। पहले आपको दिखाते हैं कि आज मुख्य डाकघर में क्या हंगामा हुआ और क्या कहते हैं ठगी का शिकार हुए लोग। आइए सुनते हैं उनकी जुबानी। की नाम थोड़ा? मेरा सिमा रानी है। ये की समस्या आ गई तो मेरे जी डाकघर ने मेरा पैसे जमा कराए हुए थे, ਇਹਦੇ ਚ ਮੈਂ 2,500 ਰੁਪਏ ਜਮਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਸਿਰਫ ਅਕਾਊਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ 90 ਰੁਪਏ ਦਿਖਾ ਰਹੇ। ਅੱਛਾ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜੀ ਕੀ ਕਰੀਏ? ਲੋੜ ਕੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜੀ ਅਸੀਂ ਲੈਣ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਮਿਲਦਾ ਨਹੀਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਠੱਗੀ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ? ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਠੱਗੀ ਦਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਮਤਲਬ ਲੋਨ ਵਗੈਰਾ ਕਰਾਇਆ ਸੀਗਾ ਜੀ, ਜਿਸਨੇ ਉਹਨੇ ਕਢਵਾਏ ਜੀ ਪੈਸੇ, ਉਹਦੇ ਅਕਾਊਂਟ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਜ਼ੀਰੋ ਬੈਲੈਂਸ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਜੀ, 1.5 ਲੱਖ। ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਹੋਇਆ? ਹਾਂਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਸ਼ੱਕ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਗਏ ਉੱਥੇ? ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਸੀਗਾ ਉੱਥੇ? ਨਾ ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੀ ਹੈਗਾ। ਅੱਛਾ, ਫੋਨ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਤਿੰਦਰ ਦਾ, ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਵੀ ਦਿਆ ਸਾਨੂੰ। ਅੱਛਾ, ਫੋਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੱਕਦਾ ਹੈਗਾ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਦੀ ਠੱਗੀ ਮਾਰ ਗਿਆ ਉਹ? 2,500 ਕੀ ਠੱਗੀ ਮਾਰ ਗਿਆ ਜੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਸਾਡੀ ਮੰਗ ਹੈ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਪੈਸੇ ਆਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਜੀ, ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਆ, ਦਿਹਾੜੀਆਂ ਕਰਦੇ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਉਸ ਨੂੰ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰੀਏ ਤੁਸੀਂ? ਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਕਰੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਬਾਤ ਸ਼ਾਮ ਦੋ ਆ ਜੀ। ਇਹ ਕੀ ਸਮੱਸਿਆ ਆ ਗਈ ਤੁਹਾਡੀ? ਉਹ ਵੀਰ ਜੀ, ਮੈਂ 2,500 ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਕਰਾਂਦੇ, ਮੈਨੂੰ 1 ਰੁਪਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਮਾਰ ਤੋਂ ਮਿਲਨੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਰੁਪਈਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਮੇਰੇ ਸਬੂਤ ਪੇ ਮੈਂ ਦਿਹਾੜੀਆਂ ਕਰ ਕਰਕੇ ਪੈਸੇ ਭਰੇ ਆ ਜੀ। ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਸੀ? ਘਰ ਵਾਲੀ ਚਾਬੀਆਂ ਚੋਰੀਆਂ ਭਰੇ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਰੁਪਈਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਚ ਮਗਰਿਆ ਗਈ ਪੀਪੀ ਮਿਲ ਜਾ, ਮੈਂ ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ 1000 ਰੁਪਏ ਭਰ ਕੇ ਆਈਆਂ ਜੀ। ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ? 1000 ਰੁਪਏ ਕਿਸ਼ਤ ਭਰ ਕੇ ਆਈਆਂ ਜੀ, ਜਨਵਰੀ ਔਰ ਫਰਵਰੀ ਕੀ ਭਰ ਕੇ ਆਈ ਜੀ। ਇਹ ਡਾਕਖਾਨੇ ਦਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਸੀਗਾ ਜੀ? ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਬੈਠਾ ਦਾ ਜੀ, ਜੇ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਕੋਈ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਬਿਨਾਂ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗਿਆਂ ਨੂੰ, ਤੇ ਉਸਦਾ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਤੇ ਉਸਨੇ ਜਮਾ ਨਹੀਂ ਕਰੇ ਅੱਕਾ ਜੀ। ਤੇ ਕਿਸ ਟੈਂਪ ਤੋਂ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਥੇ? ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਮਾਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਾਂ ਲਾਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਦੇ ਦੇ ਵੀ ਸੈਨ ਕਰਾ ਲੈ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ 5-6 ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਸੈਨ ਕਰਾ। ਕਾਪੀ ਵਗੈਰਾ ਨੇ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਨਾ ਕੋਈ ਜੀ, ਇਹ ਡਾਕਖਾਨੇ ਵਗੈਰਾ ਇੱਥੇ ਥੋੜੇ ਥੋੜੇ ਪੈਸੇ ਜਮਾ ਕਰਾਉਂਦੇ ਤੇ ਸਾਲ 6 ਮਹੀਨੇ ਚ, 4 ਮਹੀਨੇ ਚ, 5 ਮਹੀਨੇ ਚ, ਕਦੀ 1000 ਕਰਾ, 2000 ਕਰਾ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਅਕਾਊਂਟ ਚ 71,000 ਰੁਪਏ ਹੋ ਗਏ ਦਾ। ਅੱਛਾ, 71 ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮੈਂ 5,000 ਕਢਾਇਆ ਉਹਨੇ ਸਟੈਂਪਾਂ ਲਾ ਕੇ 15-10,000 ਨਗਦ ਖਾ ਗਿਆ, 60,000 ਬੈਲੈਂਸ ਖਤਮ ਆ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਬੈਲੈਂਸ ਪੁੱਛਿਆ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ 6,060 ਰੁਪਏ ਆ, ਬਾਕੀ ਖਤਮ। ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪੈਸਾ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਡਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਤੇ ਉਹ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੀ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਉਹਦੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਪੂਰੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਉਹਦਾ ਕੀ ਨਾਂ ਨਾਂ ਕੀ ਸੀ ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਦਾ? ਕੱਚਾ ਨਾਂ ਤਾਂ ਸਨੀ ਆ, ਨਾ ਅਸਲੀ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਤੱਕ ਉਹਨੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਕਿੱਥੇ ਦਾ ਸੀ ਉਹ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ? ਆਲਮਪੁਰੇ ਦਾ ਜੀ। ਆਲਮਪੁਰੇ ਦਾ? ਜੇ ਉਹਦੇ ਘਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਡੈਡੀ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤੇ ਜਿੱਤੋਂ ਦਿੱਤੇ ਉਹਨੂੰ ਦਿਓ ਉਸ ਤੋਂ। ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮੱਸਿਆ ਆ ਗਈ ਤੁਹਾਨੂੰ? 5,000 ਕਿਲੋ ਹੋ ਗਈ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਏ ਕਰਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਰੇ ਮਾਰੀ ਗਈ, ਮਾਰੀ ਗਈ, ਮਿਲੇ ਨੇ ਕਰੇ ਕਰਾ ਮੈਨੂੰ ਚਲੇ ਜਾਏ ਕਰੇ, ਪੈਡੀ ਆਏ ਕਰਾ, ਪਤਰੀ ਨਾ ਆਏ ਕਰਾ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕਰੇ ਤੇਰੀ ਕਾਪੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਜੀ,
ਕਹੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸਾਈਨ ਕਰਾ ਕੇ ਲੈ ਆ ਤੇਰੇ ਪੈਸੇ ਕਢਾ ਦੇਗਾ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਆ ਤੇਰੀ ਵੀਰ ਜਾਮਾ ਤੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਹਾਲੇ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਘਰ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਦ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ ਆ ਕਹੇ ਮਿਲਾਂਗੇ ਬਸ ਉਹ ਰਾਗ ਉਹ ਹਿੰਦੀ ਆ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਪੇ ਖਾ ਗਿਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਚੱਕਰ ਪਤਾ ਲੈ ਕਾਪੀ ਮੇਰੀ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਆਪ ਅੱਛਾ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਲੱਭਿਆ ਉਹਨੂੰ ਲੱਭਿਆ ਹੀ ਪਤਾ ਮਿਲਦਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਘਰ ਮਿਲਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਕੀ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪੈਸੇ ਮੰਗਦੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ 80,000 ਰੁਪਇਆ ਤੇ 108 ਰੁਪਇਆ ਛੱਡਿਆ ਜੀ ਇਸਮਾ 80,000 ਕਿੱਦਾਂ ਜਮਾ ਕਰਾਇਆ ਸੀਗਾ ਮਤਲਬ ਕਦੀ 1000 ਕਦੀ 500 ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੇਰ ਤੇ ਰਹੇ ਮੋਹਰਾਂ ਲਗੀ ਹੋਈਆਂ ਉਸਦੀਆਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਲੱਗਿਆ ਵਾ ਹਮੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਾਪੀ ਚੈੱਕ ਕਰਾਈ 108 ਰੁਪਇਆ ਆਇਆ ਉਹਨੂੰ ਹੱਥ ਦਸਤੀ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਪੈਸੇ ਹਾਂ ਜੀ ਚੜਾਏ ਵੇ ਕਾਪੀ ਚ ਚੜਾਏ ਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਠੱਗੀ ਬਾਰੇ ਠੱਗੀ ਬਾਰੇ ਪਿੰਡ ਚ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਜੀ ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਾਪੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਉਰਾ ਅੱਛਾ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਆਜੀ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਕਾਪੀ ਚੈੱਕ ਕਰਾਈ ਕੰਪਿਊਟਰ ਚ 108 ਰੁਪਇਆ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਜੀ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸੇ ਸਾਡੇ ਜੀ ਮਿਲੇ जब न्यूज 89 की टीम ने इस डाकघर में मौजूद इस ठगी के मामले की जांच कर रहे ASPO श्री बीबी राणा से बात करनी चाहिए तो आप ही देखें कि बीबी राणा न्यूज 89 के सवालों से कैसे बचते हुए नजर आए। सर मेरी बात सुनो एक मिनट, जो ये शामदू में फ्रॉड हुआ है इसके बारे में आप क्या कहेंगे? हाँ जी सर इधर देखिए, क्या बात, आप चैनल से डरते हैं क्या बात, आप बोलने से डर रहे हैं? अथोराइज कौन है? अथोराइज एक मिनट, हाँ इधर मुकर के बताइए आप कौन है अथराइज्ड? इतना बड़ा फ्रॉड हो गया, आप कौन जवाब दीजिए इसका? आपका नाम क्या सर? मैं नाम बोलने के लिए ट्राई सर, मेरी सर आप अपना नाम तो बता दीजिए। नहीं अच्छा, आप मैं आपसे नाम पूछ रहा हूँ ना, आपका आपका नाम क्या? आप डाकखाने में बैठे हैं ना यहाँ पे है जी? फुल नेम बताइए आप। हाँ ब्रिजभूषण राणा जी, आप मेरे को एक बात बताइए कि शामदू पिंड में जो फ्रॉड हुआ है, शामदू पिंड में जो फ्रॉड हुआ है, शामदू पिंड में जो फ्रॉड हुआ है कितने कितने लाख का हुआ? आपने रिपोर्ट की SSP साहब को? मेरे पास इतना कुछ नहीं है। वहाँ पे कोई फ्रॉड नहीं हुआ? हुआ है पर लाखों का नहीं है। हाँ कितने का हुआ सर? आपने मेरे को ये कहा कि है जी सिर्फ 15,000 का। आपने कौन था लड़का, उसका नाम क्या था? आपने रिपोर्ट किया, आपकी ड्यूटी थी। मैं फिर आपको बता रहा हूँ सर, मैं बिल्कुल नहीं हूँ, फिर आप पूछ ही जा रहे हो वही सर। मैं तो पूछूंगा, लोगों के साथ फ्रॉड होएगा तो मैं पूछूंगा। मेरे पास नहीं है कोई रिपोर्ट। आपने मेरे को कहा रिकॉर्ड, मेरे पास रिकॉर्डिंग है, आपने वहाँ पे रिकॉर्डिंग में कहा है। आप हाँ 15,000 का, उसका क्या नाम था लड़के का? कॉन्फिडेंशियल इंक्वायरी में मैटर को सब अभी बता सकता हूँ सर। वो नाम तो आपके यहाँ से रखा गया था, लोग आ रहे हैं यहाँ पे पिंड से, पता चल जाएगा। थोड़ी इंक्वायरी चल रही है, इंक्वायरी चल रही है, उसको सस्पेंड नहीं किया आपने? सस्पेंड कर दिया। आप नाम नहीं बताएंगे? आपका नाम पता नहीं आपको? किसका? तो पूरे गांव को पता नहीं? पता ना सर, मैं आपके मुंह से सुनना चाहता हूँ। गुरजीत सिंह है, ये आपके थ्रू रखा गया था? नहीं मैंने। अच्छा आपने नहीं रखा था? किसके थ्रू? कुछ यार सर, मैं ऑथराइज नहीं हूँ, मैं ऑथराइज नहीं हूँ सर। एक्चुअली मेरी इतनी बड़ी पोस्ट नहीं है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमें ना आगे प्रोसीडिंग्स करने थे। हाँ प्लीज। अच्छा आप आगे क्या का आगे क्या कार्रवाई होगी? इंक्वायरी करेंगे कितने का फ्रॉड है। अच्छा तो ये लोगों को पैसा वापस मिलेगा? हाँ बिल्कुल, जो कॉपी में होगा मिलेगा, जो कॉपी में उस लड़के ने चढ़ाया होगा मिलेगा। ये फ्रॉड हुआ कैसे है? आप मेरे को थोड़ी सी जानकारी। इंक्वायरी चल रही है। नहीं किस तरह से, मतलब उस लड़के ने क्या किया ये फ्रॉड? फिर कोई बात बता रहा हूँ सर, आप ऑथराइज नहीं हुई है, आप फिर भी सारी बात बता रहे हैं हमें। आप फिर मेरे को जब पूछ रहे हो ना, मेरे को और काम करने दो, आपसे रिक्वेस्ट है। हाँ जी हाँ जी, मतलब ये काम नहीं है अभी, जो लोगों के साथ फ्रॉड हो गया। इसीलिए आ रहा हूं, यहाँ पे एजेंट भी अंदर घूमते रहते हैं, उसके बारे में बताइए। एजेंट से मेरा कोई नहीं, अंदर क्या करते हैं एजेंट? अच्छा। जब बीबी राणा को इस बात की समझ आई कि लोगों के साथ हुई ठगी का जवाब तो उन्हें देना ही पड़ेगा, तो आप ही देखें कि कैसे गोलमोल जवाब दे रहे हैं इस डाकघर में मौजूद ASPO श्री बीबी राणा जी। सर जी जो पोस्ट ऑफिस से खोला हुआ शाम दो पेड़ के बीच में तुम्हारे अंडर आता है? राजपुरा टॉप पोस्ट है। अगर इतने आदमी के साथ ठगी, आपको कुछ मालूम नहीं है इसके बारे में? हमारे पास कंप्लेंट एक ही है। ये कितनी देर हो गई है? 3 दिन हुए। 3 दिन इसको कुछ को शिकायत की है आपने? सर आपने क्या कार्रवाई की उस शिकायत के बाद? अभी सस्पेंड कर दिया उसको। उसका पता है कहाँ है वो? आपने को पता लगाने की कोशिश की? आलमपुर गाँव में। नहीं नहीं सस्पेंड तो कर दिया, जो लोग रोड़ा पाए इनके पैसे का क्या होगा? सब हम इंक्वायरी करेंगे, जो बैलेंस इनकी पासबुक में होगा, हमारे अकाउंट में होगा, जो एंट्री होगी वो सब मिलेगा। तो कह रहे हैं 22,000 में से सिर्फ 90 रुपये हमारे अकाउंट में शो कर रहे हैं, ठीक है? जो आपका मुलाजम था पासबुक से ना, बिल्कुल
एक्चुअली तो आपका मुलाजिम था वहाँ से पैसे कलेक्ट कर रहा था यहाँ पे जमा नहीं कर रहा था। मैं सर बोलने के लिए ना मेरी इतनी पावर है, अभी हम मैं एक इंक्वायरी ऑफिसर हूँ इसका, इसकी टीम बनेगी मेरे से भी ऊपर वाले ठीक ठीक तो आपको धीरे धीरे सब पता लग जाएगा, बस अभी तो यही है कि उसको हटा दिया वहाँ से। ठीक है, हम कुछ नहीं बोलते। बट ठीक है सर, ठीक है, थैंक यू। जब हमने इस सारे मामले के बारे में मुख्य डाकघर के प्रबंधक पोस्ट मास्टर श्री दिलीप सिंह से बात करनी चाहिए तो उन्होंने भी इस मामले में अपने आप को बचाते हुए क्या कहा, आप खुद देखिए। सर आपका नाम क्या? मेरा दिलीप सिंह सोमला। आप किस ओहदे पर हैं यहाँ पर? I am पोस्ट मास्टर। अच्छा सर, ये जो आज सर ये जो आज शामदुपिंड में जो ठगी हुई है लोगों के साथ, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? ये एक ब्रांच ऑफिस है और जिस जैटीसी ने अकाउंट विद राजपुरा टाउनशिप पोस्ट ऑफिस, इसका जो हिसाब किताब है वो राजपुरा टाउनशिप के साथ। ठीक है जी, ठीक है, हाँ जी। और ये किसके अंडर आता है? जो अपने एएसपी हैं, ये इंचार्ज सब डिवीजन एएसपी। क्या नाम है सर उनका? उनका लिपि राणा। लिपि राणा, ठीक है, हाँ जी। ये उनके अंडर पदवी है। ठीक है, तो कहने का मतलब इंक्वायरी इज गोइंग ऑन। अब आप लोगों ने ये सारी खबर देख ली होगी और आपको पता चल ही गया होगा कि कैसे लोग डाकघरों के नाम पर लोगों को लूट रहे हैं। हम आपको बता दें कि राजपुरा में कुछ डाकघरों का नाम लेकर घूम रहे प्राइवेट एजेंट आपके घर आकर पैसे ले जाते हैं और आप ये समझते हैं कि हमारा पैसा हमारे खातों में जमा हो रहा है, मगर यहाँ न्यूज 89 आप लोगों को सावधान करना चाहता है। जो लोग इन एजेंटों को पैसा जमा करवाने के लिए दे रहे हैं, वह तुरंत जाकर अपने खातों की जांच कर लें, कहीं कोई आपका पैसा लेकर रफू चक्कर ना हो जाए और बाद में आपको पछताना पड़े। राजपुरा से कैमरामैन ललित कुमार के साथ मीडिया पर्सन संदीप चौधरी, न्यूज 89। सब्सक्राइब करें न्यूज 89 चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें सबसे तेज सबसे पहले खबरें देखने के लिए। धन्यवाद।